दोहराता हूँ सुनो से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रावल रत्न सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, काले जेल मित्रों से मिलकर दगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़ दुर्ग में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य पर फिर अंधेरा छाया। 10 दिन के भीतर न पद्मिनी का डोला याद आया, यदि न रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया तो फिर राणा रत्न सिंह का शीश कटा पाओगे। शाही शर्त न मानी तो पीछे पछताओगे। ये दारुण स्वाद लहर सा दौड़ गया रंग भर में, ये बिजली की तरह शक्ति से फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सत्य मजबूर जुल्म विजय स्वर में बोला था। हुए बैठे थे सेनापति गोरा रणधीर, जिनसे रण में भय खाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य अनेकों मेवाड़ी योद्धा रण छोड़ गए थे, रत्न सिंह की संधि नीति से नाता तोड़ गए थे। पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, वन वन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला। गोरा से पद्मिनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वार नहीं मिट पाया। बोला मैं तो बहुत तुच्छ हूँ, राजनीति क्या जानू, निर्वासित हूँ राज मुकुट की हक कैसे पहचानू। बोली पद्मिनी समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मिनी तो पीछे पछताओगे, जीते जी राजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो कहा किया वो माफ करो सेनानी, ये कहकर गोरा के कदमों पर झुकी पद्मिनी रानी। ये क्या करती हो गोरा पीछे हट बोला, और राजपूती गरिमा का फिर घातक उठा था शोला। महारानी हो तुमसे सो दिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्निगंधा हो। जब तक गोरा के कंधे पर दुर्ज शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक कटेगा। तुम निश्चिंत रहो महलों में देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा के सब कुछ आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पहल तक सर कटने पर था युद्ध करेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, महाप्रलय के घोर प्रंजन दिन न रोक पाएंगे। शब्द शब्द मेवाड़ी सेनापति का था तूफानी, शंकर के डमरू में जैसे जाएगी वीर भवानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यास बैठा था ज्वाला पी लेने को। गोरा का आदेश हुआ सजने 700 दूल्हे और पूरे बदल से गोरा सेनापति बोले खबर भेज दो खिलजी पर पद्मिनी स्वयं आती है। अन्य 700 सखियां भी वो साथ लिए आती है स्वयं। पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, दिल पर पत्थर रख कर भीगी आंखों से विदा किया था। और 700 सैनिक जो यम से भी भिड़ सकते थे, हर सैनिक सेनापति था लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गए सस्ती डोलियां पल में, मर मिटने की होड़ लग गई थी मेवाड़ी दल में। हर डोली में एक वीर था, 4 उठाने वाले, 5 ही शंकर के गण की तरह समर मत वाले। बजा कूच का शन, सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की धुनी से दशो दिशा लहराई। गोरा बादल के अंतस में जमी जोत की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़ दुर्ग को फिर जी भर कर देखा। कर अंतिम प्रणाम चाहे घोड़ों पर सुबह, अभिमानी देशभक्ति की निकल पड़े लिखने वो अमर कहानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। जा पहुंची डोलियां एक दिन खिलजी के सरहद में, उधर दूत भी जा पहुंच खिलजी के रंग महल में। बोला शहंशाह पद्मिनी मल्लिका बनने आई है, रानी अपने साथ हुस्न की कलियां भी लाई है। एक मगर फरियाद उसकी फकत पूरी करवा दो, राणा रत्न सिंह से एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा कह फौरन ये हुक्म दिया था, बड़े शौक से मिलने का शाही फरमान दिया था। वो शाही फरमान दूध ने गोरा तक पहुंचाया। गोरा झूम उठे उस क्षण, बादल को पास बुलाया। बोले बेटा वक्त आ गया कट मरने का, मातृभूमि में वाण धरा का दूध सफर करने का। लोहार पद्मिनी भेष में बंदी गृह जाएगा, केवल 10 डोलियां लिए गोरा पीछे धारेगा। ये बंधन काटेगा हम राणा को मुक्त करेंगे, घुड़सवार कुछ उदरार में ही तैयार रहेंगे। जैसे ही राणा आए वो सब आंधी बन जाए, और उन्हें चित्तौड़ दुर्ग पर वो कुशल पहुंचाए। अगर भेद खुल जाए वीर तो बल्कि के न करना, और शाही सेना पहुंचे तो फिर बढ़कर रण करना। जाए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना, और एक यवन को भी उस पथ पाओ न धरने देना। मेरे लाल लाडले बादल आने जाने पाए, दिल तिलक मरना मेवाड़ी मान न जाने पाए। ऐसा ही होगा काका, राजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में भी गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आ बेटा बादल
बादल सीने से तुझे लगा लो, हो ना सके शायद अब मिलन हम अंतिम लाट लड़ा लो। ये कह बाहों में भरकर बादल को गले लगाया, धरती कांप गई अंबर का अंत आसमान भर आया। सावधान कह पुनः पथ पर बढ़े गोरा सैनानी, पोंछ लिया झट से मुड़कर बूढ़ी आंखों का पानी, जिसके कारण मिट्टी की चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे, छाट छाट कर शाही पैदारों तारों के सर काटे। लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पछताए, सेनापति की नमक हलाली देख नयन भराए। पर खिले जी का सेनापति पहले से ही शंकित था, वो मेवाड़ी चट्टानी वीरों से आतंकित था। जब उसने लिया समझ पत्नी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है। पहले से तैयार सेना दल को उसने ललकारा, निकल पड़ा टिड्डी दल रण का बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी गोरा की मानी, राणा को समझ आया, रण मतवाले को रोका जबरन चित्तौड़ उठाया। राणा चले तभी शाही सेना लहरा कर आई, खिलजी की लाखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा दुश्मन को भाग न जाने देना, रत्न सिंह का शीश काट कर ही वीरों दम लेना। टूट पड़ो मेवाड़ी शेरों, बादल सिंह ने ललकारा, हर हर महादेव का कर जानब फेरी जाएगा। निकल टोलियों से मेवाड़ी बिजली लगी चमकने, काली का खप्पर भरने तलवारें लगी खटकने। राणा के पथ पर शाही सेना पत्नी कटने बढ़ा था, पर उस पर तो गोरा हिमतीरी सा अड़ा खड़ा था। कहा सफर से एक कदम भी आगे बढ़ना सकोगे, यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। रत्न सिंह तो दूर ना उनकी छाया तुम्हें मिलेगी, दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी चलेगी। ये कह के महाकाल बन गोरा रण में हुंकारा लगा, काटने शीश वही समर में रक्त की धारा। खिलजी की असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे, लेकिन मानो वे रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता है जैसे अग्नि पापों से, फूल खिला रहता असंख्य कांटों के संतापों से। वो मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था, बड़ा जिस तरफ वीर उधर ही विजय मंत्र बकता था। इस भीषण रण से दहली थी दिल्ली की दीवारें, गोरा से टकराकर टूटी खिलजी की तलवारें। मगर कयामत के अंत में छल से काम लिया था, गोरा की जंघा पर आई ने छिप कर वार किया था। वही गिरे वीर पर गोरा जफर सामने आया, शीश उतार दिया धोखा देकर मन में हर्ष आया। मगर वहां मेवाड़ी गोरा का थर भी दौड़ा किया, जफर पर वार की जैसे सर पर गिरा हथौड़ा। एक बार में ही शाही सेनापति चीर दिया था, जफर मोहम्मद को केवल धर ने निर्जीव किया था। जो ही जफर कटा शाही सेना का सांस लरसा, काका का दर्द देख बादल सिंह ने बाहर उतर सा कर जा। तले कायो नीच बंगड़ो चल से रण करते हो किसको देता। खिलजी की असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे, लेकिन मानो वे रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता है जैसे। अरे कायरो नीच बंगड़ो छल से रण करते हो, किस बुते पर जवान मर्द बनने का दम भरते हो। ये कहकर बादल उस क्षण बिजली बन करके टूटा था, मानो धरती पर अंबर से अग्नि शीरा छूटा था। ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियां दोहराएगी बादल की रणरंग कहानी। अरी का भाला लगा पेट में आठे निकल पड़ी थी, जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खींची खड़ी थी। कसकर बांध लिया आंतों को केशरिया पगड़ी से, रंचक डिगा न वो प्रलयन कर सम्मुख मृत्यु खड़ी से। अब बादल तूफान बन गया, शक्ति बनी फौलादी, मानो खप्पर लेकर रण में लड़ती हो आजादी। उधर वीरवर गोरा का धन अरिदल काट रहा था, और इधर बादल आशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, उस दिन समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई। मगर हुआ परिणाम वही की जो होना था, उनको तो कड़कड़ अरियों के शाऊ से धोना था। मेवाड़ी सीमा में राणा सक्षल पहुंच गए थे, गारो बादल तिल तिल कर रण में खेत रहे थे। एक एक कर मिटे सभी मेवाड़ी वीर सिपाही, रत्न सिंह पर लेकिन रंचक आंच न आने पाई। गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी, उसने अपनी दो प्यारी ज्वलंत मणियां खोई थी। धन्य धरा मेवाड़, धन्य गोरा बादल बलिदानी, जिनके बल से रहा पड़मीनी का सतीत्व अभिमानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी।